आखिरकार मैं उससे शादी कर रही हूँ। मैं बहुत खुश हूँ। प्रिय, आपका घर कितना दूर है? बस यहीं आगे है, गाड़ी खड़ी है। क्या तुम्हारा घर तो लकड़ी की झोपड़ी है? तुमने तो कहा था बंगला है। तुम तो गरीब निकले। हमारे बीच कुछ नहीं हो सकता ब्रेकअप। हमने तुम्हारे लिए 5 लाख दहेज लिया है, आज शादी करनी ही होगी। नहीं, मैं शहर की अमीर बहू बनूंगी। तो तेरी गोद ली हुई बहन तेरी जगह शादी करेगी। ठीक है पापा, मैं दीदी की जगह शादी करूंगी आपके पालन पोषण का बदला चुकाने के लिए। रुक जा बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। मैं दुर्गा माता हूँ बेटा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। 2 घंटे के अंदर खुशखबरी मिलेगा। विश्वास नहीं हो रहा तो करके देखो। तुम मुझसे शादी करोगी? हाँ, अब मैं तुम्हारी जिंदगी भर देखभाल करूंगी। तुम सच में बहुत अच्छी लड़की हो।